एक ऐसा इंसान जो एरोप्लेन खा गया। फ्रांस का मिशेल लोटीटो लोहे से बनी चीजों को पनीर की तरह खाता है। ये अब तक साइकिल, बेड, टीवी और एक ताबूत भी खा चुका है। डॉक्टर ने जांच में पाया उसके पेट में मोटी मोटी परत है और इसके पेट में मौजूद एसिड साधारण लोगों की तुलना में अधिक बनता है, जिसकी वजह से वो कोई भी चीज पचा लेता है। इनकी सबसे बड़ी अचीवमेंट है एरोप्लेन को खाना। 1978 से 1980 के बीच एक हवाई जहाज के छोटे छोटे टुकड़े करके ये व्यक्ति उसे खा गया था।